हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आप देख रहे हैं एआईओ क्रिएशंस। आई होप यू आर लर्निंग गुड। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा मोटरसाइकिल के फ्रंट डिस्क ब्रेक के बारे में। ये जो मोटरसाइकिल है इसमें एक प्रॉब्लम आ गई है। ये मोटरसाइकिल मेरे पास है, ये रिपेयरिंग के लिए। इसमें प्रॉब्लम क्या आई है, जो इसकी फ्रंट डिस्क ब्रेक है वो बिल्कुल भी काम नहीं कर रही है। इसमें प्रॉब्लम ये आई थी कि मोटरसाइकिल है, इसका शॉकर लीक हो गया था और शॉकर के अंदर जो ऑयल होता है वो सारा ऑयल इसके डिस्क पैड में और डिस्क में लग चुका है। जो मोटरसाइकिल का ओनर है उसने टाइम पे ध्यान नहीं दिया और ऐसे ही कई महीनों तक लीक्ड शॉकर में मोटरसाइकिल चलाता रहा और वो तेल ऐसे ही शॉकर ऑयल निकलता रहा और धीरे धीरे वो डिस्क पैड में और डिस्क में जम चुका है। अब हम इसको कैसे रिपेयर करेंगे, कैसे इसको ठीक करेंगे, ये वीडियो इसी टॉपिक पे है। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, साथ ही साथ बेल आइकन दबा दीजिए, क्योंकि मैं इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियोस आप सभी के लिए लेकर आता रहता हूँ। मोटरसाइकिल का फ्रंट शॉकर है जो डिस्क ब्रेक वाली साइड का है, ये लीक हो चुका था और मोटरसाइकिल का जो ओनर था इसको कई महीने तक ऐसे ही चलाता रहा। आज ओनर मेरे पास रिपेयरिंग के लिए मोटरसाइकिल लेकर आया है। अब सबसे पहले मैंने इसका जो शॉकर है वो रिपेयर कर चुका हूँ। शॉकर रिपेयर हो चुका है। शॉकर रिपेयर करने के बाद जो ये डिस्क है और डिस्क पैड, ये दोनों क्लीन करने हैं। ये डिस्क कैलिपर ये हम खोलकर देखेंगे कि इसमें नए डिस्क पैड डलेंगे या क्या होगा, खोलने के बाद ही पता चलेगा। इस प्रॉब्लम इसमें ये आई है कि जो शॉकर ऑयल है वो पूरा इस डिस्क पैड और डिस्क में लग चुका है। बाइक के ओनर ने इसको टाइम पर इस पे ध्यान नहीं दिया और ऐसे ही इसका शॉकर लीक होता रहा और ऑयल निकलता रहा और वो धीरे धीरे डिस्क पैड और डिस्क में लगता रहा और वो पूरा ग्रीस की तरह बन चुका है और अब डिस्क बिल्कुल भी काम नहीं कर रही है। तो आज हम क्या करेंगे कि ये कैलिपर खोलेंगे, इसका डिस्क खोलेंगे। तो मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे इसके डिस्क कैलिपर और फ्रंट डिस्क को खोलते हैं, कैसे इसको रिपेयर करते हैं और साथ ही साथ मैं आपको बताऊंगा इसके डिस्क पैड कैसे चेंज करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको ये साइड का बोल्ट खोल लेना है और ये टायर हमें बाहर निकालना है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, आप चाबी की मदद से या पाने की मदद से भी खोल सकते हैं। और इस तरह से इसको टायर को निकाल लेना है, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं। टायर अलग करने के बाद आपको ये कैलिपर खोलना है। कैलिपर में जो एफजेड मॉडल है इसमें 3 वोल्ट लगे हुए हैं, 2 कैलिपर में लगे हुए हैं और उसके ऊपर एक पत्ती के ऊपर है जिसमें आपका पाइप और मीटर वायर लगी हुई है। तो ये 3 वोल्ट आपको खोल लेने हैं। दोस्तों, इसकी कैलिपर देखिए बाहर आ चुकी है, हमने सारे बोल्ट खोल लिए हैं। अब इसको मैं आपको एक एक पार्ट इसका अलग करके दिखा देता हूं, क्योंकि इसकी अच्छे से क्लीनिंग होनी है इसमें, क्योंकि ये पूरे ऑयल में गीले हो चुके हैं। ये पूरा ऑयल और ग्रीस लगा हुआ है, इसी कारण से ये डिस्क में अच्छे से पकड़ नहीं बना रहा है और ये काम नहीं कर रही है। और साथ ही साथ ये डिस्क पैड एकदम ख़त्म हो चुके हैं, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। इसमें जरा भी लेदर नहीं बचा, ये एकदम ख़त्म हो चुके हैं। ये देखिए, हमें ये इस तरह से जो इसके पिस्टन्स हैं ये इस तरह से हमें पुश करने होते हैं ताकि थोड़ी हमें स्पेस मिल जाए। हम जब इसमें नया डिस्क पैड लगाएं तो उसके लिए स्पेस बन जाए और इसे हम अच्छे से क्लीन कर लेते हैं। इसका अच्छे से हर एक पार्ट अलग करके अच्छे से कपड़े से क्लीन कर लेते हैं और इसका जितना भी ग्रीस लगा हुआ है, ये ऑयल, शॉकर ऑयल जो यहाँ रखा है, इसको अच्छे से रिमूव कर लेते हैं। तो दोस्तों, अब हम इसमें नए डिस्क पैड लगाएंगे। ये बजाज कंपनी के हैं, ये एफजेड मॉडल में इसमें भी लग जाते हैं। देखिए इस तरीके से हमें ये इसमें लगाने हैं और इनको लगाने के बाद जो इसकी नीचे वाली पिन है वो बाद में लगानी है, जब ये अच्छे से बैठ जाए। और जो हमने पिस्टन इसके जो पीछे को पुश किए थे वो इसीलिए किए थे ताकि जो डिस्क पैड है इजीली इसमें बैठ जाएं, अपनी जगह में अच्छे से सेट हो जाएं।
दोस्तों कैलिपर में हमने अच्छे से डिस्क पैड नए वाले लगा दिए हैं। अब हमें करना क्या है, जो सेकंड काम हमें करना है वो ये है कि हमें इसका जो डिस्क है वो अच्छे से क्लीन करना है। जो ये शॉकर ऑयल था, ये जो डिस्क में छोटे छोटे छेद होते हैं उसके अंदर अच्छे से जम चुका है, एकदम ग्रीस बन चुका है। ये अच्छे से हमें वॉश कर लेना है, जैसे कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं। डिटर्जेंट या शैम्पू की हेल्प से अच्छे से वॉश करके कपड़े से रगड़ रगड़ के अच्छे से साफ कर लेना है। क्योंकि अगर हम ऐसा नहीं करेंगे, बिना डिस्क को अच्छे से साफ किए हुए नए डिस्क पैड लगा देंगे तो वो भी 1-2 किलोमीटर चलने के बाद फिर दोबारा ग्रीस में गंदे हो जाएंगे और वो फिर से जो डिस्क में ऑयल लगा होगा वो एब्जॉर्ब कर लेंगे और फिर से ये स्लिप मारने लगेंगे और काम नहीं करेगी हमारी डिस्क। तो इसलिए आपको अच्छे से ध्यान रखना है। अब जब भी ऐसी सिचुएशन हो, आपका शॉकर लीक हो और ऐसी कंडीशन में आपकी डिस्क खराब हो, तो आपको डिस्क पैड चेंज करने के साथ साथ डिस्क भी अच्छे से क्लीन कर लेनी है। दोस्तों डिस्क हमने अच्छे से क्लीन कर ली है। क्लीन करने के बाद हम कपड़े से डिस्क को सुखा लेंगे और देखिए इस हिसाब से हम दोबारा इसको टायर को फिट कर लेते हैं। सबसे पहले हम टायर को अच्छे से फिट कर लेते हैं, ये थोड़ा इजी हो जाता है। उसके बाद हम डिस्क कैलिपर को इसमें फिट करेंगे। दोस्तों टायर हम फिट कर चुके हैं, साथ ही साथ हमने डिस्क भी इसमें फिट कर दी है। दोस्तों डिस्क का जब भी हम काम करते हैं, साथ ही साथ हमें इसके जो रिजर्वायर, जो इसका मास्टर सिलेंडर होता है वो भी चेक कर लेना है। उसमें ऑयल होना चाहिए। कई बार हम उसमें ध्यान नहीं देते हैं, उसमें ऑयल ख़त्म हो जाता है, तब भी हमारी डिस्क काम नहीं करती है। इसका जो रिजर्वायर है इसमें हम दोबारा ऑयल रिफिल करेंगे। वैक्सपॉल का हम इसमें .3 यूज़ कर रहे हैं। इसको हम दोबारा से इसके रिजर्वायर को रिफिल कर देते हैं। तो दोस्तों जैसे कि आपने देखा कि आपका जब शॉकर लीक हो जाता है और उसका ऑयल डिस्क पैड या डिस्क में आ जाता है तो आपको इस तरह की प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है। कई बार आप मैकेनिक को दिखाते हैं और मैकेनिक सीधा बोल देता है कि आपको नई डिस्क डालनी पड़ेगी और पैड भी नए डालने पड़ेंगे। तो ऐसा नहीं है दोस्तों, आप डिस्क वही वाली अच्छे से क्लीन करवाइए और वो दोबारा से आप उसमें फिट करवाइए अपनी बाइक में। बस आपको डिस्क पैड चेंज करने की ज़रूरत है। तो दोस्तों आपको इस हिसाब से अपने डिस्क ब्रेक रिपेयर कर लेनी है। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, साथ ही साथ बेल आइकन दबा दीजिए। मैं जल्द लौटूंगा एक ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। टिल देन बाय बाय।